तो फ्रेंड्स ये जो है एक LG का साउंड बार है और ये साउंड बार जो है हमारे पास रिपेयर होने आई है। इस साउंड बार में इसकी पावर सप्लाई की कुछ वोल्टेज जो है फ्लक्चुएशन कर रही है। तो आज जो इस प्रॉब्लम को हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स इस बोर्ड में इसकी 1.8 और 3.3 वोल्ट वाली IC जो है कैपेसिटर वीक होने के कारण शॉर्ट हो रही है, जिसके कारण से बनने वाली कुछ वोल्टेज जो है फ्लक्चुएशन कर रही है। तो अब जो ये साउंड बार है बनकर रेडी हो गई है। तो चलिए मैं आप लोगों को इसे टेस्ट करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स उससे पहले अगर आप हमारे वीडियो में नए, प्लीज आप हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आने वाली ऐसे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स इस वीडियो की फुल वीडियो देखने के लिए आप हमारी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और सपोर्ट करें। तो हम जो है इस वीडियो की फुल वीडियो बनाकर बहुत जल्दी इस चैनल पर अपलोड कर देंगे।